बहुत समय पहले की बात है। यूरोप के एक दूर दराज कोने में वर्डनशर नाम का एक सुंदर हरियाली से भरा राज्य था। इस राज्य की पहचान थी रंग बिरंगे फूल, बहती नदियां और एक प्यारी सी राजकुमारी प्रिंसेस फ्लोरा। चमकते सितारे ख्वाबों का चल, यहाँ रोशनी है। हर दर्द का हल आसमान के पार जहाँ खो जाए, वहाँ नए सपने हम साथ लिए चले। रंगीन सपने हम साथ बुने, आओ चले यहाँ नई राहों में, जीने का सफर हम साथ चले। रंगीन सपने हम साथ बुने। फ्लोरा की आवाज कितनी मधुर हो गई है। जब वह गाती है तो ऐसा लगता है जैसे खुद फूल भी झूम उठते हैं। हाँ एल्ड्रन, उसकी आवाज में कोई जादू है। और उसके दिल में तो सागर सी गहराई। वो न सिर्फ सुंदर है बल्कि उतनी ही दयालु भी। सपने हम साथ बुने, आओ चले यहाँ नई राहों में, जीने का सफर हम साथ चले। रंगीन सपने हम साथ बुने। जीने की राहों में है नए रंग, प्रिंसेस फ्लोरा कोई आम राजकुमारी नहीं थी। वो जिस जमीन पर चलती वहां फूल खिलते। पर उसकी सबसे अनोखी बात थी उसके आंसू। जब भी वो दुखी होती, उसके आंसू जहां गिरते वहां सबसे सुंदर और दुर्लभ फूल उगाते। मैंने नया गाउन पहना और किसी ने तारीफ ही नहीं की। कितनी बेइंसाफी। चलो, कम से कम प्रकृति को पसंद आया। फ्लोरा हमेशा प्रकृति, पक्षियों और बच्चों से घिरी रहती। वो महल के बगीचे में सबके साथ फूल लगाती और पेड़ों से बात करती। ओह बिंगो, तुम फिर से फूलों के बीच लोट-पोट हो रहे हो। अब देखो तुम्हारी नाक पर कितनी पंखुड़ियां लग गई हैं। ओह मेरे प्यारे वृक्षों, तुम्हारी छांव में बैठना ऐसा लगता है जैसे माँ की गोद में हो। लेकिन हर उजाले में छिपा होता है एक साया। दूर पहाड़ों के उस पार एक अंधेरी मीनार में रहता था एक जादूगर सॉर्सरर डस्कबेन। उसका दिल पत्थर का था और उसे प्रकृति से नफरत थी। वो चाहता था फ्लोरा की शक्ति, ताकि वो पूरी दुनिया को अंधकार में ढक सके। लोग मुझे राक्षस कहते हैं, अंधकार कहते हैं, शाप कहते हैं, मूर्ख हैं सब। अंधेरे से डरते रहे पर उसकी शक्ति को कभी समझा नहीं। एक रात डस्कबेन ने क्रिस्टल बॉल में फ्लोरा को देखा।
ये लड़की फ्लोरा, फूलों की राजकुमारी, इसका आंसू जहाँ गिरे वहाँ जीवन खिल उठता है। पर अब एक तूफानी रात को डस्कबेन ने अपने परछाई सैनिकों को वर्डनशा भेजा। महल पर हमला हुआ। पहरेदारों ने हिम्मत से लड़ा। लेकिन डस्कबेन खुद आया और फ्लोरा को एक क्रिस्टल के पिंजरे में बंद करके अपने काले गढ़ में ले गया। अब खत्म होगा गीतों का युग और शुरू होगा अंधकार का राज। दुनिया को झुकना होगा डस्टबिन के आगे। डस्कबेन फ्लोरा को दूर ऊंची काली पहाड़ी पर ले गया। चारों ओर अंधेरा छाया हुआ था और ठंडी हवाएं पेड़ों को झकझोर रही थी। पहाड़ी की चोटी पर एक डरावना सा महल था जहां डस्कबेन ने फ्लोरा को बंदी बना लिया। उसकी आंखों में डर साफ झलक रहा था, लेकिन दिल में अभी उम्मीद की एक किरण थी। ये लड़की फ्लोरा, फूलों की राजकुमारी, इसका आंसू जहाँ गिरे वहाँ जीवन खिल उठता है। वर्डनशर, वो हरा भरा राज्य बस अब कुछ दिन का मेहमान है। उसकी सुंदरता को मैं अपनी काली छाया से ढक दूंगा। तुम मुझे क्यों लाए हो यहाँ? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? बिगाड़ा? तुमने मेरी नफरत को चुनौती दी है बच्ची। तुम्हारे आंसुओं से फूल खिलते हैं और फूल मेरी सबसे बड़ी दुश्मन है। फूल दुश्मन नहीं होते, वो प्यार, उम्मीद और जीवन का प्रतीक होते हैं। बिल्कुल गलत। इस दुनिया को फूलों की नहीं, दाग की जरूरत है और तुम्हारी यही कमजोरी अब मेरी सबसे बड़ी शक्ति बनेगी। मैं तुम्हारे आंसू चुराऊंगा और अपने अंधकार से सारी दुनिया को ढक दूंगा। तुम मेरी शक्ति छीन सकते हो डस्कबेन, पर मेरे दिल में जो प्रेम हो वो कभी खत्म नहीं होगा। प्रकृति को रोका नहीं जा सकता। हम देखेंगे राजकुमारी। पूरा राज्य शोक में डूब गया। फूल मुरझा गए। पेड़ सूख गए। राजा ओल्डाउन ने प्रार्थना की। हे देवताओं, मेरी बेटी, मेरी फ्लोरा, न जाने किस अंधकार में है। मेरी प्रार्थना सुनिए, उसकी रक्षा कीजिए, उसे उस दुष्ट डस्टबिन के चंगुल से बचाइए। आज वो दुख में है, अकेली है। और तभी आसमान से एक दिव्य हंस उतरा, क्वीन मीरा।
वो एक रक्षक आत्मा थी जो फ्लोरा के दिल को जानती थी। उसने राजा से कहा, राजा महोदय, आपकी बेटी की करुणा ही इस अंधकार को हरा सकती है। जब फ्लोरा सच्चे प्रेम से रोएगी, प्रकृति स्वयं जागेगी। पिंजरे में बंद फ्लोरा ने देखा कि पहाड़ों की हरियाली मुरझा रही है। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे और जैसे ही आंसू जमीन पर गिरे, वहां चमकदार गुलाब और लिली खिलने लगे। फ्लोरा अकेली थी, लेकिन हार नहीं मानी। उसने कैद में भी अपने आंसू बहाए और जहां आंसू गिरे, वहां एक चमकदार सफेद कमल खिला। ये फूल धीरे धीरे ऊर्जा फैलाने लगा। डस्टबिन को भनक लगी, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। फ्लोरा के आंसुओं से हजारों फूल उगाए। उन फूलों की चमक ने डस्टबिन की काली जादू को निष्क्रिय कर दिया। लताएं उठी और डस्टबिन को बांध लिया। उसके मंत्र टूट गए और उसका अंधकार धुएं की तरह उड़ गया। फ्लोरा अब आजाद थी। उसने मुस्कुरा कर कहा, मुझे किसी तलवार की जरूरत नहीं। मेरे आंसू ही मेरी शक्ति हैं। वर्डनशा में फिर से हरियाली छा गई। राजा ओल्डाओन ने फ्लोरा को गार्डियन ऑफ द ब्लूम की उपाधि दी। आज से फ्लोरा को गार्डियन ऑफ द ब्लूम, फूलों का रक्षक, उपाधि दी जाएगी। हर दर्द का हल आसमान के पार। मैं एक योद्धा राजा हूँ, लेकिन फ्लोरा, तुमने मुझे सिखाया कि संवेदना भी एक योद्धा होती है जो दिल से लड़ी जाती है। मैंने कुछ खास नहीं किया पापा, मैंने बस वही किया जो दिल ने कहा। रंगीन सपने हम साथ बुने। हाँ ओल्डरॉन, हमारी बेटी में वो करुणा है जो एक सच्ची रानी में होनी चाहिए। जब दुनिया डर से कांप रही थी, फ्लोरा ने आंसुओं से फूल उगाए और अंधकार को उजाले में बदल दिया। गांव वाले नाचने लगे, पक्षियों ने गीत गाया और प्रिंसेस फ्लोरा के फूलों से पूरा राज्य फिर से महक उठा। जीने की राहों में है नए रंग, हर पल है साथ मुस्कान की झंझन। दिल की धड़कन सुनो तुम और मैं, मिलकर चलेंगे हर रोज नए गाने। सपने हम साथ बुने, आओ चले यहाँ नई राहों में। जीने का सफर हम साथ चले। रंगीन सपने हम साथ बुने। मेरी
नन्ही फूलों की रानी, तुम्हारे आंसू में जीवन है और तुम्हारे दिल में प्रकाश। मैं तुम्हारी पुकार सुनकर आई हूँ। आप हंस रानी मीरा हैं? सच में, मैंने आपकी कहानियाँ सुनी थी जब मैं छोटी थी। ख्वाबों का चल, यहाँ रोशनी है, हर दर्द का हल आसमान के पार जहाँ खो जाए, वहाँ नए सपने हम साथ लिए चले, रंगीन सपने हम साथ बुने, आओ चले यहाँ नई राहों में, जीने का सफर हम साथ चले, रंगीन सपने हम साथ बुने। चमकते सितारे ख्वाबों का। कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि जब हम दिल से अच्छाई करते हैं तो अंधकार पर प्रकाश की जीत होती है। सच्ची शक्ति तलवार या जादू में नहीं, बल्कि करुणा, प्रेम और प्रकृति की रक्षा में है।